हेलो, मैं अर्बन सर्विस कंपनी की टेक्नीशियन हूँ। आज मैं दिखाऊंगी माइक्रोवेव ओवन के वो साउंड इफेक्ट। जब आपका माइक्रोवेव खाना तैयार कर लेता है तो एक विशेष साउंड इशारा देता है। ये संकेत है कि खाना गर्म हो गया है और टाइमर खत्म हो गया है। लेकिन कई बार यह साउंड बहुत तेज या बार बार आता है, जैसे कह रहा हो मैं ठीक काम नहीं कर रहा। अगर आप ये समस्या अनुभव कर रहे हैं तो हमें कॉल करें। अर्बन सर्विस कंपनी, बैंगलोर, हम देंगे उसी दिन सर्विस।